हाँ जी भाईजान, ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਸਕੂਲ ਜਾਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਸਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਣ ਦਾ टाइम हो गया। उठो जल्दी जल्दी तैयारी फाड़ लो, नहीं तो कलाक ने तुहानू जुगाई। अस्सलाम वालेकुम जी, कंटेनर आइटम लेके आ गया आपके लिए मिनी क्लॉक जनाबे वाला। इस तरह लगता है जैसे कोई मेकअप वाली बॉक्स होती है। क्लॉक चेक करें, इस तरह करके जनाबे वाला इसने खुलना है और इस तरह करके आपने इसको अपने टेबल के ऊपर रख लेना है। बेहतरीन किस्म का क्लॉक है। इसके अंदर अलार्म भी लग जाता है, टाइम भी है और रात में ये क्लॉक जनाबे वाला रोशन भी होगा। ये डॉट्स जो लगे हुए हैं ना, ये आपको अंधेरे में नजर भी आएंगे। ठीक है जी, पीछे से इसको आपको व्यू करा दें। चलाने के लिए जस्ट आपको एक सेल चाहिए और जनाबे वाला ये चल जाएगा। इसके अंदर अलार्म भी लग जाता है, अलार्म को ऑन ऑफ भी कर सकते हैं आप। और जनाबे वाला इसके अंदर जो है वो टाइम भी आप सेट कर सकते हैं। आपके घर के लिए, टेबल के लिए, आपकी ट्रैवलिंग के लिए बड़ा ही खूबसूरत किस्म का क्वालिटी वाली चीज लेके हाजिर हो गया। जिस भी बहना भैया को चाहिए, शॉप नाउ के बटन पे क्लिक करें और अपने ऑर्डर को प्लेस करें।